Let us discuss the questions asked in the question bank of science 2, lesson number 6, animal classification. Question 1, hamesha kya rehta hai? Choose the correct options in the multiple choice answer for the following questions, jo ek mark ka hota hai. Aur lesson number 6, animal classification ka jo choose the correct option hai, wo question number 62 se start hota hai. 62 mein kya puchha hai? My body is soft and slimy. Hence, I am referred to as dash. तो इसका आंसर क्या है? मोलस्का. What is the answer? मोलस्का. और ये जो आंसर है पेज नंबर 70 में दिया हुआ है टेक्स्ट बुक का. Here it is given. You can see phylum मोलस्का में first point वही दिया है. Body of these animals is soft and slimy. 63rd fill-up, which of the following is a hermaphrodite animal? The answer is Dolichlam. ये page number 72 में दिया हुआ है. Generally these animals are hermaphrodite और example क्या है? Dolichlam. अभी hermaphrodite का मतलब क्या है? ये page number 68 में दिया हुआ है. You can see over here, hermaphrodite, that is male and female reproductive system are present in the same animal body. यानी male और female अलग नहीं होते हैं, दोनों भी male और female जो reproductive system जो है, वो same organism में रहता है. 64th fill-up, which of the following animals can regenerate its broken body parts? तो answer है option B, starfish. ये page number 71 में दिया हुआ है, starfish example है, और उसका एक characteristics क्या है? These animals have good ability of regeneration, that is they can regenerate its broken body part. और बाकी सब जो animals है, frog, sparrow and pigeon, they cannot regenerate its broken body part. यानी उनका कोई part अगर टूट जाए, break हो जाए, तो they can't regenerate it, वापस grow नहीं होता है. 65th question, which of the following is a warm-blooded animal? तो answer है option A, bat. बाकी सब जो है tortoise, wall lizard और crocodile जो है वो cold-blooded animal है. इसका answer page number 74 में दिया है. Mammalia का एक characteristic क्या है? These animals are warm-blooded और example में bat दिया हुआ है. So bat is a warm-blooded animal और बाकी सब जो है यहाँ पे दिया हुआ है tortoise, lizard, snake. तो lizard, snake सब क्या है? Cold-blooded. They are cold-blooded animal. उसी तरह crocodile is also a cold-blooded animal. 66th fill-up, my body is dash shaped to minimize water resistance. तो इसका आंसर क्या है? Option B, spindle. ये आंसर जो है page number 73 में दिया हुआ है. Body is spindle shaped to minimize water resistance. तो आंसर क्या है? Spindle. 67th fill-up, dash animal is called a friend of farmers. तो आंसर क्या? Option D, earthworm. ये page number 69 पे दिया है. Get information, why is earthworm called as friend of farmers? तो earthworm is known as what? Friend of farmers. तो आंसर क्या है? Earthworm. 68th question, which of the following animals has a hard calcareous shell? तो आंसर क्या? Option C, bivalve. ये page number 70 में दिया हुआ है. One of the characteristics of mollusca is what? These mantle secretes a hard calcareous shell. The example में bivalve दिया. तो bivalve has what? Hard calcareous shell. तो answer is bivalve. 69th fill-up, among the following organisms in phylum dash show cellular organization. तो इसका आंसर है option A, porifera. ये page number 64 में दिया हुआ है. In case of multicellular animals, if tissues are not formed, their body organization is called as what? Cellular grade organization. Example क्या? Phylum porifera. तो answer is what? Phylum porifera. नहीं तो ये table से भी पता चलता है. There is a table. ये table पूरा table में पता चल जाएगा. क्या है right answer? तो यहाँ पे दिया हुआ है cellular grade organization में क्या आता है? Porifera. तो answer is what? Porifera. 70th fill-up, among the following types, the body symmetry dash is not found in animals. तो इसका answer क्या है? Option D, triploblastic symmetry. ये page number 65 में दिया हुआ है. कौन सा type of symmetry? Body symmetry is which all types? Asymmetrical body, radial symmetry और bilateral symmetry. सिर्फ ये तीन type का रहता है. Triploblastic symmetry ऐसा कुछ रहता ही नहीं है. Triploblastic जो है वो germ layers में है. तो answer क्या है? Among the following types of the body symmetry, triploblastic symmetry is not found in animals. 71st fill-up, an earthworm is dash animal. तो answer इसका क्या है?
एंड यू सिलामेट, तो आंसर क्या है, एंड यू सिलामेट। ये पेज नंबर 69 पे दिया हुआ है। अर्थवर्म कौन सा फाइलम में आता है? एनेलिडा। और एनेलिडा में एक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? दीज एनिमल्स आर यू सिलामेट। लेसन नंबर 6 का लास्ट, चूज द करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? 72nd फिलअप। 72nd फिलअप में क्या दिया? वॉलरस बिलोंग्स टू द क्लास डैश, तो इसका आंसर क्या है? मैमल। तो ये क्वेश्चन जो है ये यूज़ योर ब्रेन पावर में दिया है। एनिमल्स लाइक वेल, वॉलरस लिव इन वाटर, वेदर दे आर इंक्लूडेड इन पाइसेस और मैमेलिया, तो आंसर क्या है? मैमेलिया। वाई इट इज़ इंक्लूडेड इन मैमेलिया? क्योंकि वॉलरस जो है इट ब्रीथ्स थ्रू द नोस्ट्रल नॉट थ्रू द गिल्स, दैट इज़ वाई इट इज़ इंक्लूडेड इन विच फाइलम? फाइलम मैमेलिया। क्वेश्चन 1B, फाइंड एन ऑड वन आउट। ये लेसन नंबर 6 का जो ऑड वन आउट है वो क्वेश्चन नंबर 24 से स्टार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 24 में क्या दिया है? टॉर्टाइस, क्रो, लिजार्ड, स्नेक, तो इसमें ऑड वन आउट क्या है? क्रो। वाई? नाउ इफ यू सी इन पेज नंबर 74, टॉर्टाइस, लिजार्ड और स्नेक, टॉर्टाइज, लिजार्ड और स्नेक बिलोंग्स टू विच क्लास? रेप्टीलिया। लेकिन क्रो जो है वो क्लास एव्स में, क्योंकि क्रो बर्ड है तो इट बिलोंग्स टू क्लास एव्स, तो ऑड वन आउट इधर क्या है? क्रो। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 25, पीकॉक, पैरट, कंगारू, डक, नो यहाँ ऑड वन आउट इज वॉट? कंगारू। वाई? अभी पीकॉक, हियर इट इज पीकॉक, पैरट, डक जो है इट बिलोंग्स टू क्लास एव्स, और कंगारू जो है, कंगारू बिलोंग्स टू क्लास मैमेलिया, तो ऑड वन आउट इधर क्या है? कंगारू। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 में क्या दिया है? ह्यूमन, डॉल्फिन, बैट, लिजार्ड, इसमें ऑड वन आउट क्या है? लिजार्ड। वाई? लिजार्ड क्योंकि दिस इज ऑल्सो गिवन इन पेज नंबर 74, ह्यूमन, डॉल्फिन और बैट बिलोंग्स टू क्लास मैमेलिया, और लिजार्ड जो है इट बिलोंग्स टू क्लास रेप्टीलिया, देयरफॉर ऑड वन आउट इज व्हाट? लिजार्ड। 27th क्वेश्चन, कॉकरोच, बटरफ्लाई, स्पाइडर, हनी बी, इसमें ऑड वन आउट क्या है? स्पाइडर। वाई स्पाइडर? इफ़ यू सी ऑल ऑफ देम, स्पाइडर, कॉकरोच, बटरफ्लाई, हनी बी, ये सब सेम फाइलम्स है, फाइलम आर्थ्रोपोडा, तो स्पाइडर क्यों ऑड वन आउट है? क्योंकि नंबर ऑफ लेग्स जो स्पाइडर के पास है दे हैव 8 लेग्स, और कॉकरोच, बटरफ्लाई और हनी बी हैव ओनली 6 लेग्स, देयरफॉर ऑड वन आउट इज व्हाट? स्पाइडर। क्वेश्चन नंबर 28, स्टारफिश, सी अर्चिन, नेरिस, सी कुकुम्बर, इसमें ऑड वन आउट क्या है? नेरिस। वाई नेरिस? क्योंकि इफ़ यू सी इन पेज नंबर 71, स्टारफिश, सी अर्चिन, सी कुकुम्बर, दे बिलोंग टू फाइलम एकाइनोडर्मेटा, और नेरिस जो है, नेरिस बिलोंग्स टू फाइलम एनेलिडा, तो ऑड वन आउट क्या है? नेरिस। लास्ट ऑड वन आउट फ्रॉम लेसन नंबर 6 कौन सा? क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 में क्या दिया है? टूफी, सिटे, पैरापोडिया, सकर, तो इसमें ऑड वन आउट क्या है? ट्यूफीट। वाई? नाउ इफ़ यू सी इन पेज नंबर 69, फाइलम एनेलिडा में जो भी एनिमल्स है दे हैव सिटे और पैरापोडिया और सकर्स फॉर लोकोमोशन, इसमें ट्यूफीट नहीं है। ट्यूफीट किस में रहता है? एकाइनोडर्मेटा का जो भी एनिमल्स है दे परफॉर्म लोकोमोशन विद द हेल्प ऑफ ट्यूफीट, तो ऑड वन आउट इधर क्या है? ट्यूफीट। क्वेश्चन 1B, रिलेट द फॉलोइंग। अभी लेसन नंबर 6 का रिलेट द फॉलोइंग कौन सा क्वेश्चन से स्टार्ट होता है? क्वेश्चन नंबर 14। अभी क्वेश्चन नंबर 14 में क्या दिया है? टेप वॉर्म, अगर इट बिलोंग्स टू फाइलम प्लैटीहेलमिन्थेस, तो इंटेस्टाइनल वॉर्म्स बिलोंग टू विच फाइलम? फाइलम एस्केलमिन्थेस, दैट यू कैन सी इन पेज नंबर 68, फाइलम एस्केलमिन्थेस में आता है इंटेस्टाइनल वॉर्म, तो इंटेस्टाइनल वॉर्म कौन सा फाइलम से है? एस्केलमिन्थेस। क्वेश्चन नंबर 15, मैमल्स ब्रीदिंग थ्रू लंग्स, तो पाइसिस क्या है? ब्रीदिंग थ्रू गिल्स, ये पेज नंबर 73 में दिया हुआ है। क्लास पाइसिस, रेस्पिरेशन ऑकर्स विद गिल्स, तो आंसर क्या है इसका? पाइसिस का ब्रीदिंग थ्रू गिल्स। 16th क्वेश्चन, फ्लैट वॉर्म्स बाइसेक्सुअल है, तो राउंड वॉर्म्स क्या है? यूनिसेक्सुअल, ये पेज नंबर 68 में दिया हुआ है। फाइलम एस्केलमिन्थेस में जो भी एनिमल्स है बॉडी ऑफ दीज एनिमल्स लॉन्ग, थ्रेड लाइक और सिलेंड्रिकल, हेंस दे आर कॉल्ड एज राउंड वॉर्म्स, तो जो भी एनिमल्स एस्केलमिन्थेस में है उसको क्या बोलते हैं? राउंड वॉर्म्स, और इसका एक कैरेक्टरिस्टिक क्या है? फिफ्थ पॉइंट इज व्हाट? दीज एनिमल्स आर यूनिसेक्सुअल, तो आंसर क्या है? राउंड वॉर्म्स का आंसर क्या है? यूनिसेक्सुअल।
क्वेश्चन नंबर 17, पॉरीफेरा असिमेट्रिकल है तो नाइडेरिया क्या है? रेडियली सिमेट्रिकल. इसका आंसर पेज नंबर 67 में दिया है. फाइलम नाइडेरिया बॉडी ऑफ दिस एनिमल इज रेडियली सिमेट्रिकल. तो आंसर क्या है? रेडियली सिमेट्रिकल ऑफ फाइलम नाइडेरिया. लेसन नंबर 6 का रिलेट द फॉलोइंग का लास्ट क्वेश्चन कौन सा? क्वेश्चन नंबर 18. क्वेश्चन नंबर 18 में क्या दिया? आर्थ्रोपोडा लार्जेस्ट फाइलम. तो मोलस्का क्या है? सेकंड लार्जेस्ट फाइलम. इसका आंसर पेज नंबर 70 में दिया हुआ है. सेकंड पॉइंट, फाइलम मोलस्का. दिस इज सेकंड लार्जेस्ट फाइलम इन एनिमल किंगडम. क्वेश्चन 1 भी राइट, वेदर ट्रू और फॉल्स. ट्रू और फॉल्स लेसन नंबर 6 का जो है क्वेश्चन नंबर 17 से स्टार्ट होता है. क्वेश्चन नंबर 17 में क्या दिया है? 17 सेंटेंस में क्या दिया? टेंटिकल्स आर यूज फॉर कैप्चरिंग द प्रे. दिस इज़ अ ट्रू स्टेटमेंट. ये पेज नंबर 67 में दिया है. टेंटिकल्स आर यूजफुल फॉर कैप्चरिंग द प्रे. 18 सेंटेंस, पेट्रोमाइजॉन इज एन एंडोपैरासाइट. दिस इज़ अ फॉल्स स्टेटमेंट. ये पेज नंबर 73 में दिया है. पेट्रोमाइजॉन इज एन एग्जाम्पल ऑफ क्लास साइक्लोस्ट्रोमेटा. और इसका फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक क्या दिया है? मोस्ट ऑफ दीज एनिमल्स आर एक्टोपैरासाइट. दे आर नॉट एंडोपैरासाइट, दे आर एक्टोपैरासाइट. देयरफॉर इट इज़ अ फॉल्स स्टेटमेंट. 19th sentence, locomotion of starfish takes place through pseudopodia. This is a false statement. ये page number 71 में दिया है. Starfish is an example of phylum Echinodermata. और phylum Echinodermata का एक characteristic क्या है? They perform locomotion with the help of tube feet. यानी starfish perform locomotion with the help of tube feet. Therefore, it is a false statement. लेसन नंबर 6 का लास्ट ट्रू ऑफ ऑल स्टेटमेंट कौन सा? 20th क्वेश्चन. 20th क्वेश्चन में क्या दिया है? क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स मेक्स इट ईजी टू स्टडी द वास्ट वेराइटी ऑफ एनिमल्स. दिस इज़ अ ट्रू स्टेटमेंट. ये पेज नंबर 61 में दिया है. इट विल मेक, तो इट विल का मतलब क्या है? क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स विल मेक इट वेरी ईजी टू स्टडी सच वास्ट वेराइटी ऑफ एनिमल्स. देयरफॉर दिस इज़ अ ट्रू स्टेटमेंट. क्वेश्चन 1B आंसर इन वन सेंटेंस. और लेसन नंबर 6 का आंसर इन वन सेंटेंस जो है वो क्वेश्चन नंबर 31 से स्टार्ट होता है. क्वेश्चन नंबर 31 में क्या पूछा है? विच एनिमल हैज़ 3 पेयर्स ऑफ लेग्स. 3 पेयर्स का मतलब क्या है? टोटल 6 लेग्स है. तो ज़्यादा करके इंसेक्ट्स के पास 6 लेग्स होता है जो फाइलम आर्थ्रोपोडा में है. लेकिन इसका मतलब ये नहीं सब एनिमल्स ऑफ फाइलम आर्थ्रोपोडा के पास 6 लेग्स हैं. तो कोई भी एग्जांपल्स ले सकता है, स्कॉर्पियन, कॉकरोच, बटरफ्लाई, हनी बी एक्सेट्रा. तो आंसर क्या रहेगा? स्कॉर्पियन, कॉकरोच, बटरफ्लाई, हनी बी एक्सेट्रा हैज़ 3 पेयर्स ऑफ लेग्स. 32nd क्वेश्चन, इन हाउ मेनी पार्ट्स इज द बॉडी ऑफ हेमिकॉर्डेट्स डिवाइडेड. तो इसका आंसर पेज नंबर 71 में दिया है. फर्स्ट पॉइंट, फाइलम हेमिकॉर्डेटा का फर्स्ट पॉइंट. बॉडी ऑफ और दीज एनिमल्स का जगह में लिखना हेमिकॉर्डेट्स. तो बॉडी ऑफ हेमिकॉर्डेट्स इज डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट्स, हैज प्रोबोस्किस, कॉलर एंड ट्रंक. 33rd क्वेश्चन, राइट एनी वन कोल्ड ब्लडेड एनिमल यू नो. तो आंसर जो है वो पेज नंबर 73 में भी है, 74 में भी है. 74 में क्लास रेप्टीलिया में दे आर कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स. तो कोई भी एक नाम लिख सकता है, टॉटाइस, लिजर्ड, स्नेक और पाइसिस भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है. दैट इज़ इन पेज नंबर 73, क्लास पाइसिस. दीज आर ऑल्सो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स. यू कैन सी दीज आर कोल्ड ब्लडेड एक्वेटिक एनिमल्स. तो इसमें से भी कोई भी एक एग्जाम्पल ले सकता है, रोहू, पॉम्फ्रेट, सी हॉर्स, शार्क, इलेक्ट्रिक रे, स्टिंग रे. तो क्वेश्चन में सिर्फ एक ही एनिमल का नाम पूछा है, तो कोई भी एक एनिमल का नाम लिख सकते हैं. 34th क्वेश्चन, स्पॉन्जिला बेयर्स न्यूमरस पोर्स ऑन देयर बॉडी, व्हाट आर दोज पोर्स कॉल्ड. तो इसका आंसर पेज नंबर 67 में दिया हुआ है, फाइलम पॉरीफेरा में. और दे की जगह में स्पॉन्जिला लिखना है. स्पॉन्जिला बेयर न्यूमरस पोर्स ऑन देयर बॉडी, दोज पोर्स आर कॉल्ड एज ऑस्टिया एंड ऑस्क्यूला. 35th क्वेश्चन, व्हाट आर दी एनिमल्स हैविंग वर्टिब्रल कॉलम्स इन देयर बॉडी कॉल्ड हैज. नाउ दिस इज गिवन इन पेज नंबर 72. सब फाइलम वर्टिब्रेटा में जो भी एनिमल्स है दे हैव वर्टिब्रल कॉलम. तो वर्टिब्रेट्स एनिमल्स हैव वर्टिब्रल कॉलम्स. सो आंसर कैसे लिखेंगे? द एनिमल्स हैविंग वर्टिब्रल कॉलम्स इन देयर बॉडी आर कॉल्ड हैज वर्टिब्रेट्स. 36th question, the body of the animal in which phylum is radially symmetrical and diploblastic. You can see this answer is given in page number 67.
the body of these animals, that is from phylum Cnidaria, these animals is radially symmetrical and diploblastic. So answer kaise likhenge? Body of the animals in phylum Cnidaria is radially symmetrical and diploblastic. I repeat once more, body of the animals in phylum Cnidaria is radially symmetrical and diploblastic. 37th question, write the name of the animal having pseudocoelom. ये जो आंसर है पेज नंबर 68 में दिया हुआ है. जो भी एनिमल फाइलम एस्केलमेंथस में है, दे आर सुडोसिलामेट. सो वॉट एवर एग्जाम्पल्स आर गिवेन ओवर हियर, यू कैन राइट दैट. सो आंसर क्या रहेगा? द नेम ऑफ द एनिमल्स हैविंग सुडोसिलाम आर एस्कैरिस, फिलेरियल वॉर्म, लोहा लोहा, एक्सेट्रा. 38th क्वेश्चन, विच एनिमल डजेंट हैव अ नेक. तो ये जो आंसर है पेज नंबर 73 में, क्लास एम्फीबिया का एक कैरेक्टरिस्टिक है, नेक इज एब्सेंट. यानी जो भी एनिमल क्लास एम्फीबिया में है, दे डोंट हैव नेक. तो आंसर क्या रहेगा? फ्रॉग, टॉड, सैलमेंडर, एक्सेट्रा, एनिमल्स डोंट हैव अ नेक. आई रिपीट वंस मोर, आंसर क्या रहेगा? फ्रॉग, टॉड, सैलमेंडर, एक्सेट्रा, एनिमल्स डोंट हैव अ नेक. 39th क्वेश्चन, व्हाट इज़ द लेंथ ऑफ अ हुकवॉर्म. तो आंसर है, द लेंथ ऑफ अ हुकवॉर्म रेंजेस फ्रॉम 8 to 15 millimeter. क्वेश्चन नंबर 40, हाउ डज द एनिमल इन द फिगर प्रोटेक्ट इट्सेल्फ. अब ये कौन सा फिगर है, कौन सा एनिमल का फिगर है? सी एनिमोनी. यू कैन सी दिस फिगर इज गिवन इन पेज नंबर 67 में, ये फिगर दिया हुआ है. दिस इज सी एनिमोनी, इट बिलोंग्स टू फाइलम Cnidaria. तो इसका आंसर क्या है? Cnidoblast bearing tentacles are present around the mouth of animal C. anemone which are useful for protection. I repeat once more, answer kya hai? Cnidoblast bearing tentacles are present around the mouth of animal C. anemone which are useful for protection. लेसन नंबर 6 का आंसर इन वन सेंटेंस का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 41. क्वेश्चन नंबर 41 में क्या पूछा है? व्हाट आर द लोकोमोटरी ऑर्गन्स ऑफ द एनिमल गिवन इन द पिक्चर. तो ये एनिमल का लोकोमोटरी ऑर्गन क्या है, ये बताना है. ये पेज नंबर 71 में दिया ये फिगर. तो ये पिक्चर है, और ये किसका पिक्चर है? स्टारफिश का. और स्टारफिश जो है फाइलम एकाइनोडर्माटा का है. तो हाउ डू दे परफॉर्म लोकोमोशन? दे परफॉर्म लोकोमोशन विद द हेल्प ऑफ ट्यूब फीट. तो आंसर क्या है? ट्यूब फीट. तो आंसर कैसे लिखेंगे? ट्यूब फीट. आर द लोकोमोटरी ऑर्गन्स ऑफ द एनिमल गिवन इन द पिक्चर.